मम्मी मुझे ये वाली पतंग चाहिए। बेटा तू बड़ा हो गया है, तेरे को पतंग नहीं उड़ाना चाहिए। मम्मी हमेशा यही बोलती है, हमें ही कुछ करना होगा। मम्मी पतंग नहीं दोगी तो क्या हुआ, देखो मैं पा गया, अब पतंग जा रहा हूँ बनाने। पतंग बनाने के बाद अपनी बहन को दूंगा, मेरी बहन खुश हो जाएगी। भैया तुम मेहनत करते हो, तुम्हारे वीडियो को कोई लोग लाइक नहीं करते हैं, देखो ना भैया। सुन बहन, जो भाई लोग देख रहे हैं ना, ये लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। बस देखती जा। स्वीटी मेरी बहन, देख तेरे लिए पतंग लेकर आ गया।